প্রথমে আল্লাহ প্রতি শুক্রিয়া আদায় করছি যে পরিস্থিতিতে আমি নেমেছি তখন যা করার দরকার করতে পেরেছি দ্রুত কিছু উইকেট পরে যাওয়ার পর কাজটা কঠিন হয়ে ওঠে আমার বেসিক কাজে লাগিয়েছি রিকোয়ার্ড রান্ড্রেড আটের মতো ছিল তখন আমার ভাবনা ছিল এক দুই ওভার কাজে লাগাতে হবে দুই ছক্কা হাঁকালে মোমেন্টাম পাই তারপর সেটাই ধরে রেখেছি রিকোয়ার্ড রান্ড্রেড এট সামিং ওগ্রে তোকে যাতে সাথে এক কা দু তো उसको লটলাইজ করেন और वैसे हुआ जाते-साथ मुझे दो छक्के मिल गए तो उसमें यह था कि जितना जो मोमेंटम बना है उस मोमेंटम को कैरी करें इस वजह से हमारी टीम आई थिंक আজকের ম্যাচের পর আরও দুটা ম্যাচ বাকি এটা তো সুচির ব্যাপার ব্যাপারটা আমাদের হিসেব নিকেশের সুবিধা করে দিয়েছে এমন কিছু নয় ক্রিকেট মানসিক খেলা কখনো খেলায় বিরতি থাকবে কখনো লাগাতার ম্যাচ থাকবে ব্যাপারটা আমাদের সুবিধা দিয়েছে এমন নয় অন্য আট দশটা तो भी भी नहीं है इतना कोई मसला नहीं है कि जैसे जो टूर्नामेंट जो बना हमारे ये सारी मेंटली आपकी गेम होती है बीच में बीच में गैप भी आया और बीच में लगातार मैचेस भी हुए हैं तो ऐसा कुछ भी नहीं था एक जैसे नॉर्मल मैच खेलते हैं इसी तरह मैच सबसे पहले अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि जैसे टीम को रिक्वायरमेंट थी और जिस सिचुएशन पे मैं गया हूँ और वैसे करने की कोशिश की और हमें सक्सेस मिली है जो हमारी बेसिक्स थी उसी प्लान्स पे थे उसी पे रहे क्योंकि थोड़ा सा थोड़ा टोटल था पेज थोड़ी सी डिफिकल्ट थी अर्ली ऑन भी हमारी विकेट्स वगैरह जैसे गिर गई हैं और हमें तकरीबन आई थिंक रिक्वायर्ड रन रेट एट समथिंग हो गया था तो बस यही कोशिश थी कि जाते साथ अगर एक का दो ओवर अच्छे मिल गए तो उसको लूटिलाइज करें और वैसे हुआ जाते साथ मुझे दो चक्के मिल गए तो उसमें ये था कि जितना जो मोमेंटम बना उस मोमेंटम को कैरी करें इस वजह से हमारी टीम जीती है आई थिंक टू गेम्स लेफ्ट after this is today's game finish two games left and uh, it's a i think it's a schedule it's a bpl schedule and did this help you help you guys to calculate the situation nahi itna koi issue bhi nahi hai aur itna koi masla nahi hai ke जैसे जो टूर्नामेंट इसके जो बना हमारे ये सारी मेंटली आपकी गेम होती है जिस बीच में बीच में गैप भी आया और बीच में लगातार मैचेस भी हुए हैं तो ऐसा कुछ भी नहीं था एक जैसे नॉर्मल मैच खेलते हैं इसी तरह मैच थैंक यू